देश भर के कई इलाकों में अभी भी बारिश का दौर देखने को मिल रहा है। इस बीच देश की राजधानी दिल्ली में भी 3 दिन के ब्रेक के बाद फिर बारिश देखी जा सकती है। चक्रवाती तूफान यागी के अवशेषों से उत्पन्न मौसम प्रणाली अब कम दबाव वाले क्षेत्र के रूप में विकसित हो गई है, जो झारखंड में सक्रिय है। इसके तेजी से उत्तर पश्चिमी की ओर बढ़ने की उम्मीद है, जिससे दिल्ली, यूपी, मध्य प्रदेश समेत कुछ राज्यों में अच्छी बारिश के आसार बन रहे हैं। मौसम विभाग के मुताबिक आज गंगा के तटीय पश्चिम बंगाल, झारखंड और उत्तरी छत्तीसगढ़ में भारी बारिश संभव है। दक्षिणी बिहार, उत्तरी छत्तीसगढ़, पूर्वोत्तर मध्य प्रदेश और दक्षिण पूर्वी उत्तर प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश के साथ 1 या 2 बार भारी बारिश हो सकती है।